हेलो एवरीवन, आई एम डॉक्टर आसिफ, स्पाइन एंड स्पोर्ट्स इंजरी स्पेशलिस्ट। आज हमारे साथ मिस्टर इमरान हैं जो अमरोहा से ताल्लुक़ रखते हैं और इनको स्पाइन में डिस्क की प्रॉब्लम है। एक L5-S1 में डिस्क है इनका, एक D12-L1 में इनको डिस्क बल्जिंग है, साथ में इनका सर्वाइकल स्पॉन्डिलाइटिस है जिसमें रिवर्सल ऑफ कर्व है। तो ये तीनों चीज़ें इनकी काफ़ी टाइम से थी। कब से ये तकलीफ थी आपको? 8 साल से है मुझे ये प्रॉब्लम। 8 साल से इनको जो था ये तकलीफ थी और 8 साल से इनको कमर में भी दर्द रहता था और गर्दन में भी दर्द रहता था। अच्छा, जो दर्द था वो नीचे पैरों में भी जाता था? जी, लेफ्ट पैर में मेरे जाता था, बहुत पेन होता था मतलब, और मैं चल भी नहीं पाता था उसकी वजह से। लेकिन अब मुझे जो है बहुत रिलीफ है। अब रिलीफ है जब से अपने ट्रीटमेंट में आया हूँ जी, तब से मुझे जो है 70% फायदा है। 70% तीसरे सेशन अभी इनका ट्रीटमेंट जो है वो ऑनगोइंग है, अभी ट्रीटमेंट चल रहा है, अभी ट्रीटमेंट पूरा नहीं हुआ है। और इनका जो है हम हफ्ते में एक सेशन करते हैं, ये अमरोहा से हमारे पास आते हैं। तो इनका जो डिस्क है उसको हमने एडजस्ट किया है। डिस्क पे जो नर्व कंप्रेशन था, नर्व कंप्रेशन को दूर किया है, जिसकी वजह से इनका लेग में पेन कम हुआ है। और थोड़ा इनका पॉस्चर इशू भी है क्योंकि इनका सिटिंग जॉब है, काफ़ी ज़्यादा लंबे टाइम तक इनको बैठना होता है, तो इसलिए पॉस्चर मिसअलाइनमेंट हुआ है। पॉस्चर मिसअलाइनमेंट की वजह से इनको बैक में, अपर बैक में थोड़ा स्टिफनेस है, सर्वाइकल एरिया में स्टिफनेस है। सो इन सारी चीज़ों का ट्रीटमेंट जो है वो हम कायरोप्रैक्टिक के थ्रू कर रहे हैं, जिसमें अभी इनके जो सेशंस हुए हैं 3 या 4 से तीसरा सेशन सर। आज तीसरा इनका, आज थर्ड सेशन है और थर्ड सेशन में इनको 70% बेटर लग रहा है। तो आज इनका एक हम सेशन करेंगे, एक एडजस्टमेंट करेंगे और आपको दिखाएंगे कायरोप्रैक्टिक एडजस्टमेंट हम लोग कैसे करते हैं। लेफ्ट लेग जो है वो थोड़ा शॉर्ट है राइट से, तो इसका मतलब ये होता है कि इनका पॉस्चर जो है वो ठीक नहीं है और पॉस्चर अलाइनमेंट की वजह से लेग भी छोटा बड़ा हो जाता है। यहाँ कोई सेंटर में दर्द है? जी है। ये तो ये इनका डिस्क है L5-S1 जो अभी भी टेंडर है और जहाँ पे पेन इनको है। तो इसको हम L5-S1 को पहले थोड़ा मोबिलाइज कर लेंगे ताकि ये लूज हो जाए टिश्यूज इसके, फिर जब हम इसको एडजस्ट करेंगे तो इजीली एडजस्ट हो जाएगा। वो ढीला रखिए बिल्कुल। हाँ, ये थोड़ा फेसिड जॉइंट्स को हम मोबिलाइज कर रहे हैं। फेसिड जॉइंट मोबिलाइज करने से जो वर्टिब्राज है वो थोड़ा सा रिलैक्स हो जाते हैं। इसी के साथ इनका जो एक डिस्क है वो D12 और L1 पे है। यहाँ भी दर्द है जी। तो ये भी एक डिस्क बल्ज है इनका, इसको भी हम पहले फेसिड जॉइंट्स को मोबिलाइज करेंगे। बिल्कुल ढीला छोड़ दिया, आपने कुछ नहीं करना है, मैं करूँगा। आप बिल्कुल ढीला रखिए, बिल्कुल ढीला रखिए, अपने आप नहीं उठाना है। हाँ, सांस लेके सांस छोड़िए, कंधा ढीला रखिए बिल्कुल। सांस लेके सांस छोड़िए, कंधे को बिल्कुल ढीला छोड़िए। हाँ, सांस लेके सांस छोड़िए। बिल्कुल गर्दन को ढीला रखेंगे। और ढीला छोड़िए। So this was the adjustment for the disc of L5-S1, D12-L1 and cervical spondylitis with reversal of cervical curve. So if you have any similar issue, if you have any spinal issue, you can write down in our comment box. We'll get back to you. Thank you viewers for watching our video and thank you for appreciating our work. Please do subscribe our channel. Please press the bell button so that you can get the new notification all the time. Thank you very much.